नहीं थोड़ा नहीं जीते आ गई है। कोई बात ये तो लास्ट खा दे हमारा ऐसा नाली में ये जो दीवार की जो ईंटें हैं वो गिरी हैं। भैया ऊपर पानी है इधर पानी आ रहे पानी लेने गए तो मेरी दुकान लेके आए वो लोग इतने में धूल आई गई। भाई आप तो पता नहीं कौन कितने मंगाई थे। पानी आगे पहुँच गया, पानी आगे पहुँचा दिया। अच्छा कोई दिक्कत नहीं।